नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुमित झा आपके स्वास्थ्य का साथी स्वागत करता हूं आपका फीमेल वेलनेस सीरीज के 7th एपिसोड में। आज हम एक ऐसी समस्या के बारे में बात करेंगे जो भले ही आम हो, मगर इसके बारे में बात करने से लोग अक्सर हिचकिचाते हैं। हम बात कर रहे हैं खांसने, छींकने या हंसने से पेशाब निकल जाने की समस्या, जिसे हम मेडिकल भाषा में स्ट्रेस यूरिनरी इनकंटीनेंस कहते हैं। आपको मैं एक पेशेंट की जुबानी बताता हूँ। मेरी एक पेशेंट, जिसका नाम यहाँ प्राइवेसी की वजह से नहीं बता सकता, उन्होंने मुझे रोते हुए कहा कि सर, मेरे छोटे भाई की शादी थी और मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी, लेकिन उस समय ना जाने कैसे मुझे जुकाम और खांसी हो गया। घर में तो सब लोग बहुत खुश थे, मगर मैं अंदर से परेशान बनी हुई थी। मुझे डर था कि कहीं शादी के भीड़ में हंसी मजाक के दौरान हंसने पर मेरी यह समस्या, जो मुझे शर्मिंदगी से भर देती है, वह सबके सामने ना आ जाए। और इसी डर से मैंने बहाना बना दिया कि मैं बीमार हूँ और शादी में नहीं जा पाऊंगी। घर के लोगों ने मुझे बहुत भला बुरा कहा कि छोटा सा एक सर्दी जुकाम के कारण तुम शादी अटेंड नहीं कर रही हो, मगर मेरी असल समस्या तो कुछ और ही थी। मैं किसी को यह बता नहीं पाई कि मुझे थोड़ा सा भी खांसने, छींकने या हंसने से पेशाब निकल जाता है। दोस्तों, यह समस्या सुनने में भले ही छोटी लगे, लेकिन जो लोग इससे गुजरते हैं उनके लिए यह बहुत बड़ा बोझ बन जाती है। खांसने, छींकने, हंसने या अचानक कोई भी भारी काम करने पर जब पेशाब निकल जाता है, तो यह न सिर्फ शारीरिक बल्कि मानसिक तौर पर भी बहुत परेशानी का कारण बनता है। क्या आप जानते हैं, रिसर्च डेटा के अनुसार लगभग 50% महिलाएं अपने जीवन के किसी न किसी दौर में इस समस्या का सामना करती हैं, और इनमें से बहुत सारी महिलाएं इस बीमारी के बारे में बात करने से भी डरती हैं। यह समस्या तब होती है जब ब्लैडर की मांसपेशियां कमजोर हो जाती है, यानी कि जो पेशाब की थैली है उसकी मांसपेशियां कमजोर हो जाती है और वह किसी भी तरह का वजन या दबाव सहन नहीं कर पाती। अब आइए जानते हैं होम्योपैथिक की कुछ कारगर दवाइयों के बारे में, जिनसे इस समस्या में राहत पाई जा सकती है। दोस्तों, मैंने इस दवाई को बहुत सारे पेशेंट्स के ऊपर में यूज किया है, जिन्हें मॉडर्न मेडिसिन ने यह सलाह दी थी कि उन्हें ऑपरेशन करवा लेना चाहिए, मगर होम्योपैथिक की कुछ बूंदों ने उन्हें सर्जरी से बचाया है। तो चलिए जानते हैं उन दवाइयों के बारे में। पहली दवा है कॉस्टिकम 30 पोटेंसी में। जब पेशाब को नियंत्रित करना मुश्किल हो, यानी कि जब पेशाब की इच्छा हो और वॉशरूम चंद कदमों की दूरी पर हो, तो भी जब तक पेशेंट वॉशरूम तक पहुंचता है तब तक उसके कपड़े में यूरिन निकल जाता है। और अगर यह समस्या ठंड के मौसम में बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो यह दवा बहुत कारगर साबित होगा। इसके कुछ और मुख्य सिम्टम्स हैं, जैसे कि खांसने, छींकने, हंसने या वजन उठाने जैसे कोई भी शारीरिक काम करने के दौरान पेशाब निकल जाना। इसके साथ साथ अगर पेशाब करने के बाद भी ऐसा महसूस हो कि पेशाब की थैली पूरी तरह खाली नहीं हुई है, अभी भी भरा हुआ है, तो यह दवा बहुत अच्छा वर्क करता है। जहां तक इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे 2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम लेना चाहिए। दूसरी दवा है सीपिया 30 पोटेंसी में। यह दवा उस कंडीशन में इंडिकेटेड है जब महिलाओं के अंदर हार्मोन का चेंजेस होता है, यानी कि हार्मोन का बदलाव होता है, और हार्मोनल चेंजेस सबसे ज्यादा प्रेगनेंसी के दौरान और मेनोपॉज के दौरान देखा जाता है। तो उस समय अगर थोड़ा सा भी वजन उठाने पे या खांसने और छींकने पे अगर पेशाब निकल जाए, तो उस समस्या को ठीक करने के लिए यह बहुत कारगर दवाई साबित होगा। अगर इसके डोज के बारे में बात करें तो रोज सुबह 2 से 3 बूंद इसे लेना चाहिए। तीसरी दवा है पल्सेटिला 30 पोटेंसी में। पल्सेटिला की पेशेंट इमोशनल रूप से बहुत ज्यादा संवेदनशील होती है। यह जल्दी उदास हो जाती है, छोटी छोटी बातों पर रो पड़ती है, और यह मानसिक स्थिति पेशाब की समस्या को और भी बढ़ा देती है, और वह हमेशा खुली हवा में रहना पसंद करती है। चाहे बाहर कितनी भी ठंड हो, उसे खुली हवा में रहना पसंद है। जहां तक इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे 2 से 3 बूंद सुबह में लेना चाहिए। चौथी दवा है नेट्रम म्यूर 200 पोटेंसी में। यह दवा उन महिलाओं के लिए इंडिकेटेड है जब स्ट्रेस यूरिनरी इनकंटीनेंस किसी मेंटल शॉक से या इमोशनल स्ट्रेस से या गहरे मानसिक दुख के कारण से उत्पन्न हुई। जैसे कि अगर किसी अपने का डेथ हो जाए, उसके बाद अगर पारिवारिक जीवन में बहुत ज्यादा तनाव से भरा रहे, या घरेलू क्लेश
अगर हमेशा बना रहे और यह लंबे समय से चलता आ रहा हो, जिससे पेशेंट धीरे धीरे मेंटली डिप्रेस्ड हो रहा हो, तो यह दवा रामबाण काम करेगा। यह दवा न सिर्फ पेशाब की समस्या को ठीक करेगी, बल्कि मेंटल प्लेन के ऊपर में भी यह राहत पहुंचाएगा। नैट्रम म्यूर की पेशेंट को बार बार पेशाब करने की इच्छा होती है, लेकिन बहुत कम यूरिन निकलता है। उसके साथ साथ उसके ब्लैडर में यानी कि पेशाब के थैली में भारीपन और जलन का अनुभव होता है। अगर इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे 200 पोटेंसी में सुबह शाम 2 से 3 बूंद लेना चाहिए। दोस्तों, मैंने आपको यूरिन स्ट्रेस इनकंटिनेंस के लिए कुछ होम्योपैथिक दवाइयों की जानकारी दी है, लेकिन यह ध्यान देने वाली बात है कि होम्योपैथिक में बहुत ही प्रभावी दवाइयां उपलब्ध है, जो आपकी समस्या के लक्षणों के आधार पर बेहद प्रभावी साबित हो सकती है। सही दवा का चयन आपके व्यक्तिगत लक्षणों की सटीकता के आधार पर किया जाता है, जिससे इसका असर और भी प्रभावी हो जाता है। इसलिए मेरी आपसे यह गुजारिश है कि यदि आपको या आपके परिवार में किसी को भी स्ट्रेस यूरिनरी इनकंटिनेंस की समस्या है और आपको सर्जरी का सुझाव दिया गया हो, तो एक बार सर्जरी करवाने से पहले किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से जरूर सलाह लें। होम्योपैथिक के माध्यम से बिना साइड इफेक्ट के आपकी इस समस्या को जड़ से ठीक की जा सकती है। आप चाहें तो www.yoursclinic.com पर जाकर अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। हमारी टीम आपकी पूरी मदद करेगी ताकि आप इस परेशानी से निजात पा सके। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मुझसे संपर्क करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर मुझसे व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो जानकारी पूर्ण लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल डॉक्टर सुमित झा होम्योपैथिक वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके सवालों और सुझावों का स्वागत है, इसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद,